हेलो दोस्तों, यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें। चलो हम सिखाते हैं आपको इलेक्ट्रॉनिक के बारे में और कुछ सीखते हैं आप लोगों से। हेलो दोस्तों, मैं मिस्टर गिल म्यूजिक। आज हम आपके लिए जो ट्यूटर है और इसका जो होम थिएटर है, ये बिल्कुल आवाज़ बिल्कुल एक साइड ख़राब निकाल रहा है और एक साइड बिल्कुल ओके निकाल रहा है, जो कि आपको मैं दिखा सकता हूँ। तो आज इसको हम रिपेयरिंग करके दिखाते हैं आपको कि इसका जो फॉल्ट है वो कहाँ था और हमें उसका फॉल्ट कहाँ मिला। ये जो आवाज़ है, सिर्फ एक ही आईसी में आवाज़ ख़राब आ रही है। मैंने इसका जो पेन ड्राइव भी निकाल दिया, फिर भी वही आवाज़ ख़राब थी। और जो अपना वायर है, ट्यून है, ये सब कुछ ओके था, फिर भी ये जो फॉल्ट था वो आवाज़ आ रही थी। जैसे कि मैंने कार्ड की जिंक निकाली, कई बार क्या होता है कार्ड ऑडियो ख़राब दे देता है, जिस वजह से स्पीकर ऑडियो ख़राब निकालता है। तो ये प्रॉब्लम नहीं थी, तो मैंने सभी कुछ चेक किया। इसके अंदर ट्यून मैंने चेक की, कार्ड मैंने चेक कर लिया, उसकी ऑडियो निकाल दी। और जो इसकी वायर थी, वाइंडिंग थी, जो भी वायर थी वो बिल्कुल अच्छी तरह से मैंने चेक कर ली थी। लेकिन जो फॉल्ट था वो फॉल्ट बिल्कुल वैसे ही था। तो उसका फॉल्ट मुझे मिला जो हमारी आईसी है, 2030 आईसी है, उसके अंदर। तो अभी हम इसको न्यू लगाएंगे आईसी को और देखेंगे कि जो वाकई में फॉल्ट हमारा आईसी का है या नहीं। तो मैंने तो ये ठीक करके देख लिया, बिल्कुल ओके है। तो जो कार्ड था उसकी आईडी मैंने निकाल दी थी पहले ही, लेकिन फिर भी उसमें जैसे हम रेडियो चलाते हैं, रेडियो में जो साउंड आती है, ऑडियो के साथ वो साउंड आ रही थी। तो इस प्रॉब्लम को मैंने ठीक किया है और आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये फॉल्ट आता किस वजह से है और इस फॉल्ट में आपको क्या पार्ट चेंज करना है। तो अभी हम आईसी चेंज करने जा रहे हैं। ये 2030 आईसी है, तो ये हम आईसी चेंज करने जा रहे हैं और देखते हैं कि हमारा जो फॉल्ट है वो क्लियर होता है या नहीं। म्यूजिक मेरा तेरा नशा यूं छा गया, मैं तेरी भक्ति में खो गया, मन भाग्या बम बम बोले, बम बम बोले, बम बम बोले, बम बम बोले, अकड़ पंपयोर पकड़ पंपयोर, अकड़ पंपयोर पंपोरे, अकड़ पंपयोर पकड़ पंपयोर, अकड़। तो हमने सब कुछ ट्राई कर लिया था कि जो सर्किट है वो भी चेक कर लिया था जो आगे से है, ताकि कार्ड में ये ऑडियो ख़राब ऑडियो ना आ रही हो। तो इसकी भी जिक उतार कर देख ली थी, टोन भी बिल्कुल ओके थी। तो सारा सर्किट मैंने, तो यहाँ पर मैंने अभी आईसी निकाली है, तो यहाँ पर एक फॉल्ट मिला है आईसी के अंदर, आप देख सकते हो। अभी मैं इसको, ये यहाँ पर आईसी थोड़ा आईसी फटा हुआ है, ये आईसी थोड़ा फटा हुआ है यहाँ से, तो इसके अंदर ये फॉल्ट था। तो अब हमारा बिल्कुल ओके हो चुका है, आप देख सकते हो यहाँ दोनों आईसी बिल्कुल क्लियर आवाज़ है,
बिल्कुल अच्छी आवाज़ है।